नमस्कार दोस्तों, एलटीसी विद रोहित में आपका फिर से स्वागत है। भाइयों, हड्डी में दर्द रहता है, ठीक है। हड्डियां कट कट बोलती हैं, है ना। सीढ़ियों पे चढ़ते हो पैर की हड्डी कट कट बोल रही है। कभी कमर में दर्द है, कभी पीठ में दर्द है, कभी इन हाथों के गट्टों में दर्द है, कभी पैरों के गट्टों में दर्द है। हड्डियां कभी कहीं की कटपट बोल नहीं है। दर्द है, साला रोज बना ही रहता है कुछ ना कुछ दर्द कहीं ना कहीं, है ना। तो मेरी बात सुन लो, ठीक है। जो चीनी खा रहे हो ना, चाय में, दूध में, सब चीज में चीनी मार रहे हो दब के, ठीक है भैया, चीनी छोड़ दो। चीनी आज छोड़ दो, अभी छोड़ दो, अभी इसी वक्त छोड़ दो। बहुत सारे विकल्प हैं उसके। डोरा मिश्री खा लो, गुड़ खा लो, शक्कर खा लो, भांड खा लो, ठीक है। शक्कर और गुड़ सबसे अच्छा विकल्प है। चीनी आज छोड़ दो। और ता उम्र अगर तुम्हारी हड्डियों में तकलीफ हो जाए